الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورة المؤمنون کی تفسیر میں آپ حضرات یہ سن چکے کہ جنہوں نے دنیا میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کو نہیں مانا اور جھٹلاتے رہے
قیامت میں ان سے جب پوچھا جائے گا تو وہ کہیں گے ہمیں ایک بار پھر دنیا میں بھیج دے, ہم وہاں جائیں گے اور اب کہنا مانیں گے. ان کو جواب دیا جائے گا, دھتکارے ہوئے پڑے رہو اور مجھ سے اس معاملے میں بات نہ کرو. اللہ فرماتا ہے میرے بندوں کا ایک گروہ کیا کہتا تھا, اے ہمارے رب ہم ایمان لائے, تو ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما اور تو سب سے بہتر رحم کرنے والا. اس حوالے سے بتا چکا کہ مسلمان ایمان لا کر بھی نیکوکار ہونے کے باوجود خود کو گناہگار سمجھتا ہے اور اپنے رب سے معافی مانگتا ہے, لیکن جو لوگ ان کی دعاؤں کا مذاق اڑاتے تھے اور ان کے بارے میں منفی گھٹیا باتیں کرتے تھے, ان کے لیے بتا دیا گیا. اب جو بیان ہے وہ سن لیں. اللہ فرماتا ہے فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا, تم نے انہیں ٹھٹھا بنا لیا. ٹھٹھا بنانے کا مطلب ہنسی اڑانا. حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي, یہاں تک کہ ان کا مذاق اڑانے, ان کی ہنسی اڑانے, ان کا شغل بنانے میں میری یاد بھی تمہیں نہ رہی, بھول گئے اور تم ان سے ہنسا کرتے تھے. وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ, یہ بتا چکا جن صحابہ کے بارے میں کافروں کا یہ رویہ تھا, حضرت بلال, حضرت صہیب, حضرت سلمان اور دیگر کے بارے میں وہ یہ مذاق کیا کرتے تھے, جس کو ہم اپنے محاورے میں مذاق کرنا یعنی تمسخر, ہنسی اڑانا. یہاں سے ایک مسئلہ ہم سب سن لیں اور یاد کر لیں. اس آیت سے واضح ہو گیا کہ بزرگوں کی ہنسی اڑانا کفر ہے, بلکہ اشد کفر ہے, یعنی سخت درجے کا. کیوں؟ اس سے آپ کا دل غافل ہو جاتا ہے. غافل کا مطلب توجہ ہٹ جانا. اللہ خود فرما رہا ہے ان کی ہنسی اڑانے میں تمہیں میری یاد بھی بھول گئی. پھر بندہ رب کو یاد نہیں کرتا, اور یاد رہے کہ یہ جرم معاف نہیں ہوتا. مثلا اب میں یہاں آپ کے سامنے آگے بیان سے پہلے ایک دو باتیں کر دوں. ہمارے معاشرے میں کچھ باتیں ایسی رواج پا گئی ہیں کہ ہمارا دھیان ان کی طرف نہیں ہے. مثلا جانتے نہیں ہیں اور کہہ دیتے ہیں او میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں. یہ ہمارے کہنے کی عادت ہو گئی ہے, جبکہ فی الواقعہ حقیقت میں ہم ان کے بارے میں کچھ جانتے نہیں. ایک ملاقات کسی سے ہو جائے اس کو دوست کہنا شروع کر دیتے ہیں. صرف شناسائی ہوئی ہے, جان پہچان مختصر سی, 10 منٹ کی, آدھے گھنٹے کی, 1 گھنٹے کی ملاقات. جی میری بڑی گہری دوستی ہے, پرانی دوستی ہے دوسروں کو بتانے کے لیے. چلیں آپ کے جو ہم جولی ہیں, جو ایک طرح کے ہیں, آپ کے ہی فیلڈ کے ہیں, وہ تو ٹھیک, لیکن اللہ والوں کی بات آئے, کسی عالم کی, کسی پیر بزرگ کی بات آئے,
वहां भी लोग कह देते हैं मेरा बड़ा ताल्लुक है जी उनसे, पुराना ताल्लुक है, और है नहीं। मुरीद हैं उनके किसी खलीफे के नाम ले दिया बड़ों का रोब डालने के लिए, बेटे के मुरीद हुए, पोते के मुरीद हुए, नाम बड़ों का ले दिया कि अगला ये समझे कि नहीं इसका ताल्लुक तो बड़ों से है। तो वो ठीक है आपने अपने नस्बत जाहिर की है, मगर आपने जिससे जिसके जरिए नस्बत हुई है नाम उसी का लेना। सिर्फ इतना कहें कि हाँ जी मुझे एक दो मरतबा दीदार का, ज़ियारत का, मुलाकात का मौका मिला। आप कहते हैं नहीं जी मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूं। एक बात, इस हद तक तो चलो आपने सिर्फ ये बताया कि जानते हैं, और अब मसला आ जाता है कि उनके बारे में कभी मनफी बात होती है तो तहकीक नहीं होती और कर देते हैं जी वो तो ऐसे ही हैं जी। वहां पर भी आप लोग बगैर जाने बूझे राय दे देते हैं, और किसी के बारे में मनफी राय देते हुए हम तकल्लुफ भी नहीं करते। औरत हो, मर्द हो, मशहूर हो, गैर मशहूर हो, राय दे देते हैं। ये जो आपका राय देना, तो इसका मकसद क्या होता है कि दूसरा आपकी राय सुनकर वही राय बना ले, यही मकसद होता है ना, कि जैसा आप कह रहे हैं दूसरा वैसा ही समझ ले। तो क्या ये तरीका दुरुस्त होगा, पूछ रहा हूं। जिसके कहने पे आपने राय बनाई है उसकी हैसियत क्या है, वो भी आपके सामने अगर वाज़े नहीं है तो और ज्यादा मसला खराब। या तो वो वाकई जानता हो और जो बयान दे रहा है वो सच हो तो एक बात हुई, भले वो मनफी राय दे रहा है उसका हम जिक्र बाद में करेंगे, लेकिन जो राय देते हैं उनका मकसद यही कि मेरी बात मान लो और जैसा मैं कह रहा हूं वैसा ही समझो, तो उसको आप कितना जानते हैं, उसकी काबिलियत क्या है, उसको शरीयत सुन्नत की मालूमात कितनी है, क्या ये गीबत कर रहा है या महज दूसरे को बचाने के लिए कह रहा है या दूसरे को तरगीब देने के लिए कह रहा है, ये बातें वाज़े नहीं होती और आप राय बना लेते। तो शरीयत हमें एहतियात सिखाती है। क्या सिखाती है? दूसरी बात, बदगुमानी से बचना चाहिए। बदगुमानी से ऊंची गई है बचना चाहिए, यानी किसी के बारे में बुरा सोचने से बचना चाहिए जब तक हकीकत मालूम ना हो जाए। अब हकीकत मालूम हो गई है तो अब हमारी ड्यूटी क्या है, हम इस्लाह उसको सुधारने की कोशिश करें, हम किसी तरह उसमें बेहतरी लाएं। हम तो उसमें मसाले लगा के बात इतनी ज़िया बड़ी करके बयान करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, एक शख्स से गुनाह हुआ, किसी शख्स से गुनाह हुआ आपके इल्म में आ गया, अब आप उसे मजे ले लेकर 10 के सामने बयान कर रहे हैं कि मैं इसके बारे में ये जानता हूं। वो जिसने गुनाह किया है, हो सकता है उसने तौबा कर ली हो, तौबा करके वो अल्लाह की बारगाह में कोई मकाम पा गया हो, और मैं उसकी बुराई करके खुद बुरा बनता चला जा रहा हूं, अपनी नेकियां जाया करता चला जा रहा हूं। हम इस बात पर तवज्जो ही नहीं देते। मुसलसल हदीस शरीफ कहती है कि किसी शख्स ने किसी गलती करके तौबा करने के बाद अपनी इसलाह कर ली हो, अब उसकी उस बुराई का बयान करना, जबकि आपको मालूम हो वो तौबा भी कर चुका है, फिर उस बुराई का बयान करना, तो आप खुद उस बुराई में पड़ जाएंगे। और हमारा ये कारोबार है या नहीं है?
कहीं बैठे हों गीबतें तो हम यूं करते हैं जैसे इसके सिवा चारा नहीं है, इसके बगैर रोटी हजम नहीं होने वाली, मिजाज ऐसे बन गए हैं। तो ये जो रवाज पा रही हैं ये बातें, इससे क्या होता है, दिलों में फासले आ जाते हैं, मोहब्बतें ख़त्म हो जाती हैं, और नेकी के बारे में तो फिर मिजाज ही नहीं रहता। अब जो सुना रहा है उसको खुदा का खौफ है, जो बात वो कह रहा है क्या उसको नहीं मालूम कि अल्लाह मुझे देख रहा है, फिर वो ऐसा क्यों कर रहा है, तो इसका मतलब वो रब को भूला हुआ है। तो बाज बातें कुफर तक ले जाती हैं, बाज गुनाह रहती हैं, बाज कुफर तक ले जाती हैं। औलिया उलमा के हवाले से सुन लें, जब मैं उलमा कहता हूँ या औलिया कहता हूँ तो क्या मतलब, अल्लाह के नेक बंदे ईमान वाले। उलमा बहुत कहलाते हैं, पीर भी बहुत कहलाते हैं, मगर वो सब मुराद नहीं है, जो कहलाते हैं और है नहीं उनका तो जिक्र ही नहीं है ना। तो मुराद कौन है, ईमान वाले वाकई नेक बंदे। तो इनके बारे में बुरा सोचना और कहना ये उनको नुकसान नहीं पहुंचाता, हमारा बेड़ा गरक कर देता है। और ये जुमला सुन लें अरबी का, लुहूमुल औलिया मस्मूमतुन, औलिया के गोश्त जहरीले होते हैं। इसका मतलब क्या कि उनके बारे में कोई बात करोगे तो फिर बचोगे नहीं, पकड़ होती है। अब किसी को आपने मुर्शिद मान लिया, उस्ताद मान लिया, और वो वाकई है, सही है, अकीदे के लिहाज से भी, अमल के लिहाज से भी। कोई बात आपकी समझ में नहीं आई और आपने उसके खिलाफ सोचा या उसके खिलाफ कहा, आपकी खैर नहीं है, क्योंकि आपने तहकीक नहीं की, आपको हकीकत मालूम नहीं है और आपने बुरा गुमान कर लिया। नतीजा क्या होगा, कहीं ना कहीं सख्त पकड़ होगी, और ऐसी पकड़ हो जाती है बाज़ मर्तबा के बंदा मुश्किल में आ जाता है। तो एहतियात की ज़रूरत, ऊंची ज़रा ज़ोर से, आपको याद हो गई बात, तवज्जो से मैंने कहलवाई है। तो हमें इस मामले में बे एहतियाती नहीं करनी चाहिए। अब पहले आयतें सुन लीजिए, फिर मजीद गुफ्तगू करता हूँ। فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي, تو تم نے انہیں ٹھٹھا بنا لیا, یہاں تک کہ انہیں بنانے کے شغل میں میری یاد بھول گئے, وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ, اور تم ان سے ہنسا کرتے تھے, إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون, بے شک آج میں نے ان کے صبر کا انہیں یہ بدلہ دیا کہ وہی کامیاب ہیں, یعنی جن کے بارے میں تم نے غلط باتیں کی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا حضرت عمار ابن یاسر کا نام لیا گیا, تفسیروں میں حضرت بلال کا نام لیا گیا, حضرت صہیب اور سلمان, یہ جو بظاہر فقراء تھے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم, یہ کافر ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ تو تم ان کی ہنسی اڑانے میں اتنے مشغول تھے کہ تمہیں رب بھی یاد نہیں رہا, تو وہ لوگ تمہاری بدباطنی, تمہارے اندر کی خرابی کی وجہ سے تمہارے لیے غفلت کا سبب بن گئے, یعنی تم نے ان کا نام لے کر
अपने आप को खराब किया है, तुम उनका कुछ बिगाड़ नहीं सके। उन्होंने तुम्हारी इन बातों पर सब्र किया, वो कामयाब। नुकसान में कौन रहा? तुम। अब यहां एक बात और करता चलूं, जहन से ना निकल जाए। कुछ लोगों का वजूद हमारे और दूसरों के दरमियान बाज मर्तबा सबब बन जाता है। आपको ये भी समझ नहीं आई, मैं समझाता हूं। मुझे अल्लाह ताला ने तौफीक दी है, उसकी अता है, जितना शुक्र करूं कम है कि मैं उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी बातें करता हूं। ये उसकी आता है। और बहुत से लोग हैं, अगर किसी को ये नहीं मिला तो ये उसकी महरूमी है ना। मुझे उनकी नात पढ़ने, उनकी बातें करने, नात से मुराद उनकी तारीफ करने, मैं खुद से क्या करता हूं, जो पढ़ी है वो बयान कर देता हूं। मेरी इतनी हैसियत क्या, मेरी तारीफ से उनका दर्जा बुलंद नहीं होता, बल्कि उनकी तारीफ करने से लोग मेरी इज्जत करने लग गए। समझ आ गई बात? किसी को मेरी की हुई तारीफ पसंद ना आए, उसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ना हो, उसके दिल में उनके लिए वो मकाम ना हो, और वो मेरी बात को पसंद ना करे और मुझे गालियां देने लग जाए, मुझे बुरा भला कहने लग जाए, तो मैं नाराज हूं या मैं शुक्र करूं? अब मेरे लिए ये बात आपको जो समझानी है, ताकि बात, तो मैं इस हवाले से ये कहूं उसको कि भाई मुझे गालियां दे रहे हो, दो दिए, चार दे दो, चार दिए, आठ दे दो,